समुद्री उद्बिलाव की दुनिया में आपका स्वागत है। प्रकृति के सबसे प्यारे स्लीपर और आश्चर्यजनक रूप से कुशल शिकारी। इन आकर्षक समुद्री स्तनधारियों को अक्सर अपनी पीठ पर तैरते हुए देखा जाता है, जो झपकी लेते समय खुद को सहारा देने के लिए केल्प में लिपटे रहते हैं। कल्पना कीजिए कि आप ठंडे समुद्र में तैरते हुए सो रहे हैं और हल्की लहरें आपको झकझोर रही हैं। क्या यह बहुत प्यारा नहीं है? लेकिन इन प्यारे जीवों में उनके प्यारे दिखने के अलावा और भी बहुत कुछ है, जो विभिन्न प्रकार के समुद्री जीवन के लिए आवश्यक आवास हैं। समुद्री अर्चिन खाकर वे इन आबादी को नियंत्रित रखते हैं और केल्प के अत्यधिक चने को रोकते हैं, जिससे पानी के नीचे का एक जीवंत पारिस्थितिकी तंत्र सुनिश्चित होता है। क्या आप जानते हैं कि एक वयस्क समुद्री उद्बिलाव हर दिन अपने शरीर के वजन का 25% तक भोजन खा सकता है? उनके पसंदीदा स्नैक्स में केकड़े, क्लैम और निश्चित रूप से समुद्री अर्चिन शामिल हैं। समुद्री उद्बिलाव को कठोर खोल को तोड़ने के लिए औजारों का उपयोग करने के लिए जाना जाता है।